तो फ्रेंड हमारे फ़ोन हाथ में आ गया है और हम इसको अब देख पा रहे हो इसके मुझसे हमें USB बनाना है। USB यानी कि आपको पता है कि जैसे ये वाला आज के डेट में चलता है, तो ये हमें बनाना है। चलिए हम इसको कैसे चेंज करेंगे, कैसे बनाएंगे, वो सारी प्रोसेस आपको मैं दिखाता हूँ यहाँ पे। तो फ्रेंड अगर अभी तक हमारे चैनल को अपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और मैं इसी तरह का वीडियो लाता रहता हूँ, आपको पता है फ्रेंड। तो वीडियो में लास्ट तक बनेगी, बहुत मज़ा आने वाला है। और ऐसा शायद ही किसी चैनल पे मिलता होगा आपको लाइव प्रूफ दिखाने का, जैसा मैं अपने वीडियो चैनल पे जो वीडियोज़ मैं अपलोड करता हूँ लाइव प्रूफ, वो शायद ही कोई करते होंगे या फिर नहीं करते होंगे, मुझे तो नहीं पता। तो दोस्तों नाखून सब खोलना नहीं कभी, क्योंकि नाखून कई बार टूट जाते हैं। ये तो हमारे एक्सपीरियंस है, इसलिए हम खोल रहे हैं। तो आप ओपनर का इस्तेमाल करना ज़्यादातर। तो आप देख पा रहे हैं पूरी तरह ये ख़राब हो चुकी है, जंग लग चुका है। तो हमें इसको रिमूव करके और दूसरा लगाना है USB वाला, हमें ये वाला ये लगाना है, ये वाला। तो हमें इसको निकालने के लिए हमारा डिस्प्ले जो है इसको हम फोल्ड कर लेंगे, यानी पलटी कर लेंगे, नहीं तो हमारा डिस्प्ले ख़राब हो जाएगा। तो इसके लिए हमको ऐसे कर लेना है। और यहाँ पे पेस्ट अच्छा क्वालिटी का आपके पास हो तो लगा लीजिए। फ्रेंड हीट ज़्यादा नहीं रखना, आपको 350 रखना है। और यार आप कितना भी रख सकते हैं अपने हिसाब से, जैसे आपका क्योंकि इसमें तो कोई उगलने का सवाल नहीं होता, इसलिए इसमें यार आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, कम ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं। बट हीट आपकी जो है वो आपको 350 या 300 रख सकते हैं, जैसे आप निकाल सकते हो। तो यहाँ पे देख पा रहे हो ये ज़्यादा टाइम नहीं लेगा और आसानी से निकल गया है। ये आसानी से निकल गया और अब ख़राब हो चुका है। अब हमें करना क्या, थोड़ा इसको साफ़ कर लेना है, क्योंकि साफ़ करेंगे तभी थोड़ी इसको अच्छे से कर पाएंगे, और साफ़ नहीं करेंगे तो फिर अच्छे से नहीं कर पाएंगे। तो ये हमारे पास डिसोल्डिंग वायर है। थोड़ी सी सोल्डिंग वायर लगाते हैं पर इसको साफ करेंगे अच्छे से। तो फ्रेंड वीडियो थोड़ी लंबी होने वाली है, बट कोई बात नहीं, मेरी वीडियो लंबी होती है बट यूज़फुल वीडियो होती है। मैं कुछ ना कुछ सिखाता रहता हूँ और कोशिश करता हूँ कि जो भी मैं बताऊँ वो आपको पूरी तरह से समझ में आए और आप उसको सीख सकें। क्योंकि जिस चीज़ के लिए आप वीडियो हमारे आए सब्सक्राइब की है, अगर वो चीज़ आपको क्लियरिटी हम नहीं बताएंगे तो फिर कोई मतलब नहीं है आपको वीडियो देखने से। तो ये हमारा परफेक्टली साफ़ हो चुका है। चलिए थोड़ा सा इसको टिश्यू मार लेते हैं, क्योंकि टिश्यू मारने से थोड़ा अच्छा क्लीन हो जाता है। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे अच्छा खासा साफ हो गया। चलिए अब आगे का काम चालू करते हैं, आगे का प्रोसेस चालू करते हैं जो है।
वो हमारा, तो हमें इसके लिए यहाँ पे लगाना पड़ेगा और एक पॉइंट हमारा इसको सीधा कर लेते हैं, क्योंकि एक ही पॉइंट अंदर घुसेगी, एक घुसेगी नहीं, तो उसके लिए हमें एक पॉइंट इसको सीधा करना पड़ेगा। और फ्रेंड आपको एक बात और बता दूं कि यहाँ पे जो पॉइंट हमारी है, इसकी जो पॉइंट है ये खाली 2 ही पॉइंट काम करेगी, प्लस माइनस। तो हमें 3 पॉइंट जो है इसको हटा देना है, क्योंकि अगर उसमें शॉर्ट कर दी तो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो हम क्या करते हैं, 3 पॉइंट को हटा ही देते हैं, या तोड़ दो या कुछ भी करो, टेप मारो। तो मैं तोड़ देता हूँ। तो मैं इसको तोड़ दिया हूँ। और फ्रेंड इसमें क्या करते हैं, हम पहले जंपर कर लेते हैं इसको। सबसे पहले इसमें जंपर कर लेते हैं, क्योंकि जंपर हमारा बहुत ज़रूरी है। तो हमारे पास आयरन दोनों है, बारीक और हार्ड वाला दोनों है, लेकिन मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ यही। अगर आप नहीं कर पाते हो तो आप बारीक वाले से कर लेना। तो फ्रेंड हमारा ये लग के हो गया तैयार, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे रेडी हो गया है। और जैसे कि हमारा पहले ये था और अभी ये हो गया है। पहले ये लगा था इतना चौड़ा, और अभी हमने ये लगा दिया है, ये छोटा सा USB। और आपको मैं जंपर दिखाता हूँ कि जंपर मैंने कहाँ मारा है। तो थोड़ा जूम करता हूँ। इसका जो प्लस है दोस्तों, मैंने इसमें प्लस मारा है, और ये आपको देख रहा है डायोड है यहाँ पे। डायोड के मैंने पीछे हिस्से में मारा है। और माइनस आपको कहीं भी दे सकते हैं, माइनस मैंने यही माइनस दे दिया हूँ, तो आप माइनस कहीं दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए चेक करते हैं अभी काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, क्योंकि चेक करना बहुत ज़रूरी है। फ्रेंड अभी आपको हम इसको चार्ज करके दिखाते हैं होता है कि नहीं। तो हमने बैटरी लगा दिया और ये हमारा कनेक्टर है, तो हम इसको प्रेस कर दिए और अब देखते हैं चार्ज होता है कि नहीं। तो दोस्तों आपने देखा है हमारा काम कर गया ट्रिक, और ये चार्ज भी हो रहा है। हो गया ना फ्रेंड। तो इसी तरह का आप भी कर सकते हो। तो आपको एक बात और बताओ फ्रेंड कि इसमें इससे पहले मैं किया था तो शॉर्ट बता रहा था कुछ इसमें, तो इसका एक डायोड मैंने यहाँ पे निकाला, आप देख सकते हो।